राम राम भाई, आप सभी को। मेरा नाम जतिन है और मैं एक मैकबुक रिपेयर टेक्नीशियन हूँ। एंड यूट्यूब पे आज एक ऐसा ही केस लेके आया हूँ जो कि है मैकबुक प्रो 16 इंच 2020 मॉडल, आई गेस। हाँ, 2020 मॉडल है। और मॉडल नंबर की बात करूँ उसमें तो वो होगा आपका A2141। बहुत लोगों ने पसंद किया इसको 16 इंच में, और अभी भी लोग इसको बाय आउट कर रहे हैं। सेकेंड हैंड रिसेल वैल्यू इसकी है, अच्छी खासी है। एंड लॉजिक बोर्ड पार्ट नंबर है 820-01700। तो एक्चुअली इसके साथ एक हिस्ट्री है थोड़ी सी, वो शेयर करता हूँ। इसमें कस्टमर ने मेरे से अराउंड 1 साल पहले, 1 साल से भी ज़्यादा हो गया होगा, 1 साल पहले इसमें नैंड रिप्लेसमेंट कराई थी। तो नैंड रिप्लेसमेंट ये मेरे ही करी हुई है। उस टाइम तक इतनी अच्छी स्किल्स नहीं थी मेरी, तो ये नैंड मेरी रिप्लेस करी हुई है। ऑल्दो नैंड के से रिलेटेड कोई इशू नहीं है अभी के लिए। तो 1 TB नैंड अपग्रेड था इसमें, सॉरी ऑलरेडी 1 TB था ये। तो नैंड शॉर्ट आया था उस टाइम पर, और मैंने इसमें नैंड रिप्लेस करके कस्टमर को वापस करा था। एंड अब लगभग 1 साल के बाद ये लैपटॉप मेरे पास वापस आई है, और इस कंडीशन अब आई है ये नो पावर में। ऑलरेडी मैं डायग्नोस कर चुका हूँ, थोड़ा काम भी करा है मैंने इसके ऊपर, उसके बारे में भी बताऊँगा ऐसा काम क्यों करा मैंने। लेकिन उससे पहले अगर आपको मैकबुक से रिलेटेड कोई भी डाउट्स होते हैं, आप कम्युनिटी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पे मेरे को मैसेज कर सकते हैं, या फिर कम्युनिटी पे आप टेक्स्ट कर सकते हैं। मैं ट्राई करूँगा आंसर करने की। अगर मैं ट्राई नहीं कर पाऊँगा तो कम्युनिटी में और भी लोग हैं, वो लोग भी आपकी हेल्प करेंगे। और अगर आपको कोई पार्ट्स से रिलेटेड इशू आता है, या फिर आपको कोई आईसी चाहिए जो आपको अवेलेबल नहीं है अपने आसपास, या फिर कोई भी चीज़ आपको चाहिए मैकबुक रिपेयर से रिलेटेड, तो आप मेरे को डायरेक्ट टेक्स्ट कर सकते हैं। हम ऑल ओवर इंडिया शिप करते हैं। तो अभी के लिए अगर मैं इसमें बात करूं तो मैंने जो इसमें काम करा है और अभी करंट सिचुएशन जो है इस बोर्ड की, मैं आपको वो बता देता हूँ। हीट सिंक हटा देते हैं सबसे पहले हम। तो हीट सिंक रिमूव हो गई है। अब इसकी कॉन्फ़िगरेशन i9 32 GB है शायद से। i9 16 1 TB, i9 16 GB 1 TB वेरिएंट है ये। इसमें 2018 से लेके जो लोग रिपेयर करते हैं तो उनको पता होगा, 2018 से जब से मैकबुक सॉरी एप्पल ने हमारा TPS 6210 यूज़ करना स्टार्ट करा है, तो तभी से हमारा जो भी मशीन में वो आईसी यूज़ हुई है TPS 6210, वो उसमें इशू आता ही आता है। इसमें जो पहले नैंड थी वो भी TPS 6210 की वजह से हुई थी। उसमें राइट साइड में हमारी ये जो नैंड है, एंड पावर सप्लाई होती है 2.5 की, ELC 180 या फिर TPS 6210, आप कुछ भी कह सकते हो उसको। तो वो आपकी क्या करता है, जो इनपुट वोल्टेज है, जो कि इस केस में ELC को मिलते हैं 12 वोल्ट, 12 वोल्ट की पावर सप्लाई होती है PP बस के ऑन, सॉरी PP बस G3H के नाम से। ओके, तो जो कि हमारे 12 वोल्ट होते हैं वो सीधा सीधा आउटपुट के साथ शॉर्ट कर जाते हैं। बक कन्वर्टिंग का जो काम होता है TPS का, वो छोड़ देती है अपना बक कन्वर्जन, और आउटपुट को एज अ मॉसफेट, जैसे हमारा कई केसेस में नॉर्मल लैपटॉप में आपने देखा होगा कि हमारा मॉसफेट शॉर्ट हो गया। उसका मतलब क्या होता है, आपका जो मॉसफेट है वो अपना पासिंग ठीक से नहीं करेगा, जो भी इनपुट पे होगा वो डायरेक्ट आउटपुट पे भेज देगा, बोला जा रहा हो या ना बोला जा रहा हो इनेबल होने के लिए। सेम ऐसे ही होता है इसमें, इनपुट आपकी आउटपुट के साथ शॉर्ट हो जाती है। 12 वोल्ट सीधा सीधा आउटपुट पे जाते हैं। आउटपुट पे जहाँ पे 2.5 बनने चाहिए थे, या फिर जो भी डेडिकेटेड वोल्टेज है, जो कि 3V बनते हैं, इससे 1.8 भी बनते हैं, 2.5 भी बनते हैं, तो अलग अलग जगह अलग अलग वोल्टेज से बनवा रखे हैं। तो 2.5 नैंड की केस में आपके 12 वोल्ट सीधा सीधा नैंड में चला, पूरा लॉस हो जाता है, नैंड रिप्लेसमेंट करना पड़ता है। ठीक है। और RTC के केस में, जो कि 3v3 RTC यहाँ पर लगा हुआ है, सेम आईसी लगा रखी है 3v3 RTC में भी, ELC 180। इस केस में क्या होता है, ये पावर मैनेजमेंट आईसी PMU इसको पावर अप करती है।
PMU डेड हो जाता है, आपकी CD सारी डेड हो जाती हैं इसमें, क्योंकि CD पे भी सारे सेम वोल्टेज जा रहे होते हैं। CD 3217 लगा होगा तो 3217 डेड हो जाएगी, 3215 लगा होगा 3215 डेड हो जाएगी। और इस केस में अगर मैं इस केस के ऊपर आऊँ तो इस केस में क्या हुआ आपका, इस केस में हमारा GPU गया है। GPU पे यूज़ हुई है ये 1.8 की तरह, आई गेस मैं कंफर्म कर देता हूँ आपको। GPU में भी सेम IC यूज़ हुई है, ग्राफिक में भी ये जो IC है ये है आपकी यहाँ पर यूज़ हुई थी ELC 180, जो कि आपका पावर क्रिएशन करती है। आपको दिखाता हूँ मैं, हमारा बोर्ड इस ओरिएंटेशन में है, ओरिएंटेशन चेंज करा, ठीक है। इसकी इनपुट है आपकी VDD, इनपुट है आपकी PP बस HS CPU सॉरी GPU, हाई साइड GPU जो कि आपकी 12 वोल्ट होगी। और इसमें आउटपुट दे रखी है VDD 18 GPU S1, मतलब स्विच 1 इसका 1V8 SO के नाम से ये पावर जनरेट कर रही है। मतलब 1V8 सीधा सीधा जाती है आपकी यहाँ पर SO GPU ग्राफिक्स पे जाएगी, मेन V-Core IC पे जाएगी, मेन ग्राफिक पे जाती है, और मेन आपका सीधा सीधा ग्राफिक चिप पे जाती है, मेन ग्राफिक VRAM पे भी जाती है। ओके, इस V-Core IC पे यहाँ पर भी जाती है। तो इस केस में क्या हुआ है, 1 साल बाद का जो वो तो मैं चेंज कर चुका था, तो TPS उनका डेड होना तो सेंस बनता नहीं था। बट ये वाली TPS चेंज नहीं हुई थी, मतलब इसको करने का सेंस भी नहीं है, उस टाइम पर काम कर रही थी। अब 1 साल बाद दूसरी TPS ने डिसाइड किया कि अब मैं डेड हो जाती हूँ। तो अब क्या हुआ है इसके अंदर, ये आया है नो डिस्प्ले में। डिस्प्ले है इसमें बट ओनली कैप्स पे रिस्पॉन्ड आ रहा है एंड टच बार लाइट अप हो रहा है, टच बार काम कर रहा है इसमें, बट स्क्रीन पे और एक्सटर्नल डिस्प्ले नहीं है। उसका ये एक रीज़न है, बिकॉज इसकी जो 1.8 की पावर लाइन है वो हो चुकी है डेड। अगर मैं इसमें बात करूं आपका, तो 20 वोल्ट सक्सेसफुली बूस्ट हो रहे हैं। वन एम के उस पर चल रहा है, सॉरी ये गलत है, हाँ अब ठीक है। 1 AM 34 कुछ ऐसी रीडिंग के साथ ये चल रहा है, ये थोड़ा गलत दिखाता है बीच बीच में। तो 044 500 मिली एम्स, 75 मिली एम्स, 750 मिली एम्स, मतलब इसके अराउंड का करंट लोड है इसके अंदर। सिर्फ V-Core बन रही है आपकी इसमें, CPU की, CPU काम कर रहा है, CPU अपना ग्राफिक्स सॉरी स्क्रीन पर डिस्प्ले तो नहीं दे रहा, बट जो उसको रिस्पॉन्ड करना चाहिए वो कर रहा है। और इसके ऊपर बात करें तो रेजिस्टेंस मोड में मेरा मीटर है, और रेजिस्टेंस मोड की बात करूँ मैं तो इसकी 1.8 की आउटपुट मेरी 0 ohms टू ग्राउंड शॉर्टेड है। ओके, 0 ohms टू ग्राउंड शॉर्टेड है, इसका मतलब हम क्लियरली समझ सकते हैं कि कोई ना कोई, या तो कोई कैपेसिटर होगा या फिर जो जहाँ जहाँ पर ये जा रही होगी वो चीज़ डेड हो चुकी है। ये IC मैंने रिमूव करी है बिकॉज यहाँ पर क्या कहते हैं हाई साइड की शॉर्टिंग आ रखी थी। ग्राउंड कनेक्ट करता हूँ। एक्सटर्नल पावर सप्लाई पे मैंने वोल्टेज इंजेक्ट कर रखे हैं 1 वोल्ट पे, लिमिट सेट है 1 वोल्ट पे। ये मैंने तो 1 वोल्ट पे 7 एम्प का करंट ड्रॉ आ रहा है, 7 एम्पियर का करंट ड्रॉ। तो बहुत ज़्यादा होता है 7 एम्पियर, वो भी 1 वोल्ट के लिए, और उससे ज़्यादा आधे ज़्यादा तो मेरा आपका केबल यूज़ कर रही होगी। तो अब मैं आपको स्क्रीन स्विच करके दिखाता हूँ। वोल्टेज क्रैंक अप कर रहा हूँ मैं, ऑन ऑफ ऑन ऑफ ऑन ऑफ ऑन ऑफ ऑन ऑफ। ये क्या इंडिकेट करता है, हमारा एक फॉल्टी GPU इंडिकेट करता है। मतलब कि ग्राफिक्स वेयर आउट नहीं हुआ इसमें, बट ग्राफिक्स एक पावर सप्लाई फेलियर की वजह से इसमें बोर्ड हमारा नो डिस्प्ले कंडीशन में चला गया है।
अब हमें इसके लिए क्या करना पड़ेगा, हम इसमें जा रहे हैं। मैंने ग्राफिक चेंज का परमिशन कस्टमर से ले लिया है, कस्टमर ने अप्रूव भी कर दिया ग्राफिक चेंज करने के लिए इसमें। तो अब हम इसमें जीपी रिप्लेसमेंट करेंगे। तो इसी के रिगार्डिंग मैंने आज की ये वीडियो बनाई है, क्योंकि 2141 में जीपी रिप्लेसमेंट काफ़ी कम लोग करते हैं, और थोड़ा और से अलग इसलिए होता है क्योंकि इसकी स्टेंसिल इतनी सारी से अवेलेबल नहीं होती है। सोफिक्स में ही अभी तक मैंने देखा, और एक एक्सटर्नल लिंक मैंने एक्सटर्नल देखा था मैंने, जो चाइना में ऑन ऑर्डर बनाते हैं इसके लिए। तो इसमें जो ग्राफिक यूज़ हुआ है वो 5500M है। तो हमें ध्यान कि जो नॉर्मल 2141 में ग्राफिक आता है वो आता है 5300M। ओके, तो हमें कस्टमर को वो ग्राफिक नहीं लगा कर देना है। ग्राफिक चिप हम वही लगाएंगे जो i9 कॉन्फ़िगरेशन के साथ आई है, मतलब कि हम उसका सीरियल नंबर मैच कराएंगे उसका। मार्किंग्स कर देते हैं ताकि वो जब हम इसको लगा रहे हो तब कोई इशू ना है। ओके, मार्किंग हो गई है। टू 150932252। तो ग्राफिक का आइडेंटिफिकेशन की सेम ग्राफिक हमें रिप्लेस करना है, तो वो कुछ ऐसा होगा 2150932252। ओके, सेम 2159322252। ओके, मैंने स्क्रीन स्विच नहीं करी, सॉरी। तो हम ये वाला ग्राफिक रिप्लेस करने वाले हैं। मार्किंग्स कर दी मैंने ऑलरेडी। ओके, तो ये ख़राब ग्राफिक है, मतलब इसमें 1.8 की पावर लाइन शॉर्टेड है, और इसमें पावर लाइन ठीक है 2150932252। तो इससे आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि सेम ग्राफिक नंबर है। ओके, एंड मैं इसको भी रिमूव करूँगा और इसको रिमूव करूँगा, ये दोनों को रिमूव करूँगा। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ जिसको, जो मेरा डोनर बोर्ड है उसमें वो पावर लाइन बिल्कुल ठीक है और ग्राफिक मेरा वर्किंग है। तो हमारी रेजिस्टेंस वैल्यूज़ क्या आनी चाहिए, 6.5, मतलब हाई वैल्यू आती है, हाई रेजिस्टेंस वैल्यू होती है। 1K के अराउंड वैल्यू है अभी के लिए, और नाउ 1.1K मानते हैं, 1.18 1.2K मानते हैं इसको। ओके, 1.2K के अराउंड वैल्यू है इसमें, बल्कि दूसरे वाले में हमारा 0 ohms टू ग्राउंड रखी है। आइडेंटिफिकेशन के लिए अभी हम मार्किंग करेंगे इसमें।
मार्किंग के लिए मैं इस वाले में एन मार्क कर देता हूँ, एन, बिकॉज ये नॉट ओके आई गेस। हाँ जी, ये नॉट ओके वाला है। ठीक है, इसको एन मार्क कर देता हूँ एंड इसको के मार्क कर देता हूँ मैं। ओके, तो ये मैंने के साथ मार्क कर दिया ओके वाला, और दूसरा वाला एन के साथ मार्क कर दिया है। तो मैं अब इसमें जीपीयू रिमूव करके आता हूँ बीजीए मशीन पे, उसके बाद इसको रिवॉल्व करेंगे एंड दोबारा क्लीनिंग के बाद टेस्ट करेंगे, तब ट्राई करेंगे। तो हम वापस हैं, बीजे चिप्स दोनों निकाल दी गई हैं। ठीक है, दोनों ग्राफिक्स आउट हैं। इस पर मैंने के मार्क किया है, ये वाला है। और हम ऐसे भी लगा सकते हैं, बट क्यों रिस्क करना। पेंसिल, और ये नॉट ओके वाला है एंड जो कि मैंने इसी बोर्ड पे से उतारा है। तो सबसे पहले हम बोर्ड प्रिपेयर कर लेते हैं।
कि ग्राफिक्स का नीचे का जो बेस है वो रेडी है, बेस रेडी है। अब एक बार चेक कर लेते हैं कि मेरी जो शॉर्टिंग है अभी हटी है या फिर मेरे को ग्राफिक की रैम भी हटानी पड़ेगी, बिकॉज अगर शॉर्टिंग नहीं हटी होगी तो मेरे को रैम भी रिमूव करनी पड़ेगी, रैम भी रिप्लेस करनी पड़ेगी। We have 375, 376, तो 1.8K के अराउंड वैल्यू आ रही है अभी, और बोर्ड अभी थोड़ा गर्म भी है। 1.8K तो नॉर्मल वैल्यू मेरे को लगती है, नॉर्मल रीडिंग लगती है इसकी, इस पावर लाइन के लिए। ओके, तो मुझे नहीं लगता कि हमें ग्राफिक की रैम रिप्लेस करने की ज़रूरत पड़ेगी, सिर्फ ग्राफिक रिप्लेसमेंट और पावर लाइन ही चेंज करके हमारा काम चल जाएगा। फॉर टाइम बिंग अभी के लिए हम पावर लाइन भी चेंज कर देते हैं। पावर लाइन रिप्लेस करने के लिए, पावर सप्लाई रिप्लेस करने के लिए सेम वही TPS IC मैं यूज़ करूँगा। बोर्ड कूल डाउन होने देते हैं, उसके बाद हम इसमें पावर लगाएंगे। और मैं एक बार चेक करता हूँ 1.8 को इनेबल कौन करता है। 1.8 सबसे पहले इनेबल आता होगा 1.8 का, गुड। ओके, 1.8 को इनेबल हमारा करती है IC, ये IC जिसको हम पहले एक मास्टर मक्स हुआ करती थी, बट अब नाम चेंज होते रहते हैं इनके। लेट्स चेक कि अब करंट लोड हमारी 1.8 पावर लाइन जनरेट होती है या नहीं होती है। DC मोड पे रखा इसको, 24 1.8। ओके,
1.8 मेरी पावर लाइन जनरेट हो रही है, बट ऑब्वियसली ग्राफिक प्रेजेंट नहीं है तो स्क्रीन पर डिस्प्ले नहीं आएगा। 1.8 आ रहा है। मोस्ट प्रोबेबली अब मेरी जीपीयू की पावर सप्लाई भी जनरेट होनी चाहिए, ऑल्दो मेरा ग्राफिक्स प्रेजेंट नहीं है अभी के लिए। ग्राफिक की कोर प्रेजेंट होनी चाहिए हमारे पास। लेट्स चेक। ज़ीरो पॉइंट 9 वोल्ट बिल्कुल सही। 0.8, दिस इज 0.9। ओके, एंड रैम भी कोर के लिए 1.2 बिल्कुल परफेक्ट। 0.7 फॉर रैम बिल्कुल ठीक है इस टाइम पर। ओके, एंड करंट लोड में भी मैं आपको डिफरेंस दिखा सकता हूँ अब। प्लग इन करते हैं। 3, 2 एंड 1। 5 वोल्ट्स, 20 वोल्ट्स, 126, 155, 1 एम्प, 27। तो 1 एम्प के अराउंड है। 26 तो 261 एम्प के अराउंड है। ऑल्दो ये भी और ज़्यादा बढ़ेगा जब हम ग्राफिक्स में प्लग इन कर देंगे। अभी भी इसमें एक्सटर्नल डिस्प्ले या स्क्रीन पर डिस्प्ले अभी के लिए भी नहीं आएगा। तो डिस्प्ले के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें जो हमारा ओके ग्राफिक्स है, जो कि ये कौन सा है, ये नॉट ओके वाला है, एन लिखा हुआ है मैंने इसमें, ये एन मार्क्ड है। तो अभी के लिए हम क्या करेंगे, ओके वाले को, इस पर के लिखा हुआ है, इसको हम करेंगे रीबॉल। और रीबॉल के लिए जो प्लेटफॉर्म मैं यूज़ करने वाला हूँ वो मेरा है सोफिक्स। ओके, सोफिक्स में आपका जो ये आता है F304। F304 सेल के लिए अवेलेबल है हमारे पास। और आपको 2141 ग्राफिक्स, इसमें काफ़ी सारी चीज़ें स्टेंसिल की आई हैं। 2141 का ग्राफिक आया है, प्लस आपका क्या कहते हैं M1, M1 Pro, M1 Pro Max, M2 CPU की भी स्टेंसिल है इसमें एक ही सेट में। अगर आपको ऐसे स्टेंसिल की ज़रूरत है या आपको लगता है कि आपको ये परचेस करना चाहिए तो आप डायरेक्ट मेरे को टेक्स्ट कर सकते हैं कोटेशंस के लिए।
ग्राफिक ऐसी बिल्कुल परफेक्टली रिवॉल्व हो गई है और अब तो क्लीन भी हो गई है। कोई भी कॉर्नर डैमेज नहीं है एंड रिवॉल्व की बात करूँ तो बिल्कुल परफेक्ट रिवॉल्व हुआ है। कोई भी बॉल का साइज बड़ा या छोटा नहीं है। तो अब बारी आएगी इसके बाद हमारा ग्राफिक को प्लेस करने की। ओके, तो अब मैं इसको डीजे पे वापस सेट करके लाता हूँ। फाइनली ग्राफिक प्लेस हो गया है अपनी जगह पर और थोड़ा बोर्ड को कूल डाउन होने का टाइम देते हैं हम। इतना हम इसके शोल्डर जॉइंट्स देख लेते हैं। बोर्ड को ठंडा करते हैं।
मेन वही कोर देखते हैं, इसके लिए हमने ग्राफिक चेंज किया था। रेजिस्टेंस मोड पे बोर्ड है, सॉरी मल्टीमीटर 0.7 0.8 0.89 वैल्यू है। इतना मैं हीट सिंक सेट करता हूँ इसकी। हीट सिंक सेट करते करते इसमें वैल्यू इसकी बिल्कुल ठीक आ जाएगी, जो कि 1.8 के सॉरी 1.2 ओम 1.2 किलो ओम्स के अराउंड होनी चाहिए। हीट सिंक हम क्लीन करते हैं, इस पर थर्मल कंपाउंड अप्लाई करते हैं। और स्क्रीन केबल लगाते हैं। तो हमारा लगा दी स्क्रीन केबल। अभी मेरे को मेरा मेन थर्मल कंपाउंड मिल नहीं रहा, तो टेस्टिंग के लिए अभी हम इसी को सस्ते वाले को यूज़ करते हैं। टेस्टिंग के बाद अल्ट्रासोनिक क्लीनिंग के बाद ये स्ट्रेस टेस्ट पे जाएगा, उसमें प्रॉपर थर्मल पैडिंग वगैरह सब कुछ होगी, सो दैट हम ये वेरीफाई कर सकें कि ग्राफिक्स से रिलेटेड कोई इशू ना हो इसमें। ओके, सबसे पहला टेस्ट करते हैं अब कि अब करंट लोड में हमारा कितना वेरिएशन आया है। सबसे पहले उसी को टेस्ट करते हैं। यहाँ पर हमारा फर्स्ट बम्प आ रहा था 1.5 एम्प का, अब आना चाहिए 2.5 एम्प के अराउंड का। 5 वोल्ट्स, 20 वोल्ट्स, 30 milliamps, 17, 8, 1.8, 1.77, 2.1. ओके, 1 एम्प। तो अभी तक का करंट लोड तो ठीक है। अब एक और चीज़ वेरीफाई कर लेते हैं क्या हमारी सारी पावर सप्लाई ओके हैं। उसके बाद हम इसको हाउसिंग में रखेंगे टू वेरीफाई कि स्क्रीन पे हमारा डिस्प्ले आ रहा है या नहीं आ रहा। सबसे पहले हम आते हैं 0.6, 0.78, ये वेरिएबल है। ओके, इसको चेक करते हैं। ये 0.6520 परफेक्ट। हमारी 1.2 1.25 परफेक्ट है।
1.25 परफेक्ट, 0.75, ठीक है। इसके बाद बारी आती है हमारी मेन वी कोर्स की। इसको अगर चेक करूँगा तो 0.7 आ रही है, ठीक है, जो कि बिल्कुल ठीक वेरिएशन है। अब हम इसको लगाते हैं इसकी हाउसिंग में। अगर हमें एप्पल लोगो दिखता है इसमें, दैट मीन्स कि रिप्लेसमेंट ऑफ ग्राफिक रिप्लेसमेंट सक्सेस है। अगर एप्पल लोगो नहीं आता वो उसको मतलब अभी भी कुछ ना कुछ रह गया है इसमें। मोस्ट प्रोबेबली एप्पल लोगो आ जाना चाहिए। ओके, प्लग इन करा पावर 20 वोल्ट्स, 50 milliamps, 20 milliamps, 2.5 एम का करंट ड्रॉ, एंड वी हैव एन एप्पल लोगो। Congratulations. तो ग्राफिक रिप्लेसमेंट अभी के लिए सक्सेस है। देखते हैं पूरी बूटिंग कर पाता है या नहीं कर पाता। प्राइवेसी के लिए मैंने एप्पल लोगो से अभी के लिए उसको हटा दिया है। बैटरी प्लग इन नहीं है। बैटरी प्लग इन नहीं है इसका, इसकी वजह से स्लो बूटिंग हो रही है इसमें। बैटरी स्क्रू ढूंढना पड़ेगा इसके लिए। वेट, मैं फ़ोन के लिए बैटरी स्क्रू लेके आता हूँ। मैं भी इसके बिना बूटिंग तो हो गई। यस, सक्सेसफुल बूट हो रहा है, आगे तक बूट हो गया है। फैन फुल बूस्ट पर है। रीज़न है बैटरी कनेक्टेड नहीं है हमारी अभी के लिए। ओके, तो लैपटॉप परफॉर्मेंस नहीं देगा, बट हमारा
लैपटॉप जो है कंप्लीट बूट हो चुका है और सक्सेस है अपना ग्राफिक रिप्लेसमेंट। ओके, तो आज हमने वही चीज़ सीखी कि 2141 में काफ़ी कॉमन फेलियर है ग्राफिक फेलियर होना, नैंड रिप्लेसमेंट, ये सारी चीज़ें बहुत रनिंग चीज़ में आती हैं, रनिंग फेज में आती हैं। अगर इसका ग्राफिक डिसेबल होता और ट्रैक पैड देखते हैं, ट्रैक पैड भी वर्किंग है और टच बार देखें तो टच बार भी हमारा वर्किंग है। ओके, तो अभी के लिए इसको कर देता हूँ मैं बंद। फाइनली काफ़ी टाइम लगा बट ये काम हमारा हो गया, और ये काम हमारा हो पाया सिर्फ और सिर्फ स्टेंसिल और राइट टूल्स की वजह से, जो कि है अभी के लिए मैं रिकमेंड करूँगा सोफिक्स। अभी के लिए बहुत अच्छा स्टेंसिल प्रोवाइड कर रही है, अच्छी क्वालिटी स्टेंसिल कर रही है, मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रहा हूँ एंड अब ये सेल्स के लिए भी मैंने मंगा ली है। तो अगर आप में से किसी को भी ये रिक्वायर्ड है, इनकी ज़रूरत है, इसके अंदर मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से स्टेंसिल्स अवेलेबल हैं। इसमें 1990 GPU, 2141 GPU सब सेम ऐसे हैं। 2141 GPU, 1990, और बात करें तो दिस इज M1 Max CPU, M1 Max, M1 Pro, M2 CPU, M2 Pro एंड M2 Max नहीं है अभी इसमें, वो भी ऑन ऑर्डर है। सोफिक्स में नहीं आएगी वो स्टेंसिल अलग अलग सेट के साथ आएगी, मतलब अलग ही मैग्नेट के साथ आएगी। ये एज अ सेट में आता है सोफिक्स में। और मॉडल नंबर आपको सर्च करना है तो S5304 सर्च कर सकते हो, और आपको ऑर्डर प्लेस करना है इसमें तो आप डायरेक्ट मेरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हम ऑल ओवर इंडिया शिप करते हैं सेम स्टेंसिल्स। और आई होप आज की वीडियो में अच्छा सीखने को मिला होगा एंड आशा करता हूँ आप वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब चैनल को ज़रूर करेंगे। और ट्रेनिंग के रिगार्डिंग और फिर आपका जो भी टूल्स के रिगार्डिंग आप मेरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पर फ्लैश कर दें। आज के लिए हम आपसे विदा लेते हैं, आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।